की तो कह रहा हूँ। तो फिर किस चीज की बात करें? हेल्प ही है। अरे कर दो यार। अब ये कह रहा मेरा काम नहीं है। क्या? कह रहा मेरा काम नहीं है। क्या चीज? ये पकड़ना। बच्चे पकड़ ले। कह रहा तुमसे खुद का हिस्सा हमारा जा रहा। अभी ये कौन ये किसका काम है? अगर तुम बोलो अगर तो बात बात देता हूँ। अभी काटे